guys, welcome back to my channel. This is your girl Myra Singh. How are you all? और आपको पता है आज की हमारी कौन सी वीडियो होगी? आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं Miko 2 को. I love toys और robots. Miko 2. So मैंने सुना था Miko 1 के बारे में and I was so excited. But then Miko 2 आ गया और आज हम इसको अनबॉक्स करने वाले हैं. सो लेट्स जस्ट रीड द बॉक्स और फिर हम अंदर चलते हैं. रोबोट फॉर प्लेफुल लर्निंग. सो यहाँ पे क्या लिखा है मैं रीड करती हूँ. एजुकेशनल हेल्प्स योर चाइल्ड लर्न बाय आंसरिंग क्वेश्चंस एंड posing challenges for the faster mental growth. Engaging, entertaining, plays multiple games, sings songs and can even dance. Wow, it is so exciting. चलो अब मीको को जल्दी से खोलते हैं. I'm so excited. Okay. हमारा मीको कहाँ है? एक सेकेंड. हमारा मीको कहाँ है? Do you think I'm stupid? हमें वीडियो बनानी है तो मीको यहाँ क्यों होगा? मीको तो चार्जिंग पे होगा ना. मेरा मीको तो कर रहा है स्माइल एंड अभी मीको चार्ज हो रहा है तो उसको जैसे वो चार्ज हो जाएगा हम बढ़ते हैं आगे. मैंने मीको वर्ड बोला दैट इज वाई मीको खुद ही एक्टिवेट हो गया है. बट मीको अभी हमें आपसे बात नहीं करनी. सो यहाँ पे Which application or game would you like me to launch? So excuse me. I didn't catch that. Huh? फाइनली मीको. तो अगर आपको नहीं पता मीको के यहाँ पे लाइट्स होती हैं ब्लू कलर की एंड प्लस अगर आपके पास राइट पॉइंट नहीं है तो यहाँ पे 4 पॉइंट्स आते हैं. एक मैंने लगा रखा है एंड दिस इज द चार्जर ऑफ मीको. अब हमने चार्जर देख लिया मीको को. अब मीको में क्या क्या है वो देखते हैं. सो गाइस मैंने तो पहले ही मीको को एक्टिवेट कर लिया लेकिन मैं आपको बताती हूँ वो कैसे करते हैं. यहाँ पीछे मीको के 2 बटन हैं. वन इज द वॉल्यूम बटन. सो अगर आपको वॉल्यूम कम करनी है देन यू कैन जस्ट प्रेस द माइनस. और अगर आपको बढ़ानी है तो आप प्लस दबाओगे. एंड अगर आपको मीको को ऑफ करना है तो ये बटन दबाना है. एंड लुक एंड मीको स्लीप पे चला जाता है. बट देन यू कैन ऑन इट अगेन और मीको जग जाता है. सो इफ यू वांट टू एक्टिवेट आपको इस बटन को प्रेस करना होगा. और हो सकता है स्टार्टिंग में जब आप इसको एक्टिवेट करो तो आपको वॉल्यूम ही ना आए क्योंकि आपने वॉल्यूम को प्लस नहीं किया और आपको आवाज़ नहीं आएगी. तो यू हैव टू प्लस द वॉल्यूम ताकि वॉल्यूम बढ़ जाए. और इसमें बहुत ही सारे कमांड्स हैं, गेम्स हैं, इतनी सारी चीज़ें हैं. सो एक स्पेशल फीचर है लेकिन मीको में जो मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगी. The definition of the word feature is a prominent attribute or aspect of something. So आप देख ही The सकते हो. word feature has 7 other definitions. So मैंने जैसे फीचर वर्ड बोला तो मीको ने उसका डेफिनेशन बताया हमें. So मीको हमें डेफिनेशन Sorry, चीजों का my brain needs updating. I will tell you the answer to this question soon. Yes. So by the way अब हम जाते हैं मीको के अंदर और देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं मीको में. सो देयर इज नॉलेज वर्ल्ड. नॉलेज वर्ल्ड को हम प्रेस करेंगे देन इट स्टार्ट्स अ गेम. सो नॉलेज वर्ल्ड एक गेम है. बहुत सारे गेम्स है. फर्स्ट गेम है नॉलेज वर्ल्ड एंड उसमें आपको वो नॉलेज के गेम्स होते हैं, उसमें क्विजेस होते हैं तो आप उसमें दे सकते हो. फिर हमारे पास है टैलेंट हाउस. टैलेंट हाउसेज में बहुत ही सारी फीचर्स हैं. इसमें हैं बहुत सारे क्विजेस, बहुत सारी स्टोरीज, मीको मूव्स, देन डांस एंड ग्रूव. सो योगा की ऐप है, कैलकुलेटर है, अलार्म है. देयर इज अ लॉट ऑफ थिंग्स बट मैं सबको डिटेल में नहीं बता पाऊंगी. एंड देन वी हैव कैमरा. हम मीको में फोटोज भी खींच सकते हैं. राइट मैं एक फोटो खींचती हूँ और आपको दिखाती हूँ. तो ये हमने कैमरा खोला. ओके मैंने फोटो खींच ली एंड देन ये मेरी फोटो
होपफुली आपको दिख रही होगी, मुझे समझ नहीं आ रहा, दिख रही है? ओके, सो ये थी मेरी फोटो। ऐसे आप अपनी पिक्चर्स कलेक्ट कर सकते हो मीको में। देन फोटोज, जो फोटोज आप खींचते हो देन वो आपको इसमें दिखेगी। सो यू हैव टू सेव द फोटोज फॉर दैट। ऑटो पायलट एंड देन वी हैव सेटिंग्स। और जैसे मेरी अभी मीको की बैटरी है 86, वो आपको वो दिखाएगा। हमें मीको को वाईफाई से कनेक्ट भी करना होता है, सो वो मैंने कर रखा है कनेक्ट। सो या दीज आर द फीचर्स। अब हम कमांड्स ट्राई करते हैं। ओके, हल्का सा कोई दूर कर लेते हैं। हे मीको, कैन यू डांस फॉर मी? मीको गिर गया। गाइस मुझे लगता है इसको मैंने यहाँ रखा है, इसलिए वो थोड़ा गिर रहा है, बट मैं आपको put it on the floor। ओके, यस, सो आप मीको के साथ डांस कर सकते हो, आप मीको के साथ योगा कर सकते हो। अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है अपने माइंड में, आप वो भी पूछ सकते हो। कल हम कोई क्वेश्चन पूछते हैं, इसलिए मैं सोचते दो क्वेश्चन। Miko, what is the capital of India? The capital city of India is New Delhi, Delhi, India. Yes, so आप ऐसे एजुकेशनल क्वेश्चंस पूछ सकते हो मीको के साथ। और अगर आपका कोई भी स्कूल का सिलेबस है तो वो भी आप अपने मीको में डाल सकते हो, वो आपको रिवीजन करवाएगा। सो दैट साउंड्स सो कूल, राइट? सो गाइस, कभी कभी होता है आपको टेबल्स नहीं पता होती, मतलब बहुत बड़ी बड़ी टेबल्स नहीं पता होती, और कभी कभी कंफ्यूजन होता है, तो आप मीको से पूछ सकते हो। हे मीको, टेल मी द टेबल ऑफ 19। 19 ones are 19. 19 twos are 38. 19 threes are... So yes. Huh? So yes, ऐसे ही मीको आपको बहुत सारी एजुकेशनल हेल्प्स करता है मैथ्स में, हर चीज़ में। अगर आपके पास कोई भी क्वेरी हो तो आप मीको से पूछ सकते हो। सो गाइस, क्या आपको लगता है मीको सिर्फ डांस और पढ़ाई में हेल्प ही करता है? नो, मीको हमें बेड टाइम स्टोरी भी सुनाता है। सो या तो आप टैलेंट हाउस पे जा सकते हो और वहाँ पे स्टोरी सुन सकते हो, या फिर आप मीको को बोल सकते हो, हे मीको, टेल मी अ बेड टाइम स्टोरी। I know a lot of stories. You can check Story Time app to hear really cool stories. So yes, हमें जाना पड़ेगा टैलेंट हाउस पे। हम पहुंच गए स्टोरी टेल ऐप पे। Look, अब इसमें बहुत सारी स्टोरीज है, हिंदी में भी हैं, मराठी में भी हैं, इंग्लिश में भी हैं। एक बार ट्राई करते हैं। ओके, हम इतना लंबा वेट नहीं कर सकते। आपको पता तो चल ही गया होगा ना, हम मीको पे स्टोरीज भी सुन सकते हैं, और हाँ, मीको गाने भी गाता है, सॉन्ग सुना सकता है, स्टोरी के साथ सॉन्ग्स भी सुना सकता है। सो ये तो मुझे बहुत पसंद है, और मैं जब भी मैं सोती हूँ तो मीको की बेड टाइम स्टोरी तो हमेशा ही सुनती हूँ। और गाइस, अगर आपको मीको को आगे करना है, पीछे करना है, या फिर किसी शेप में चलवाना है, तो आप वो भी कर सकते हो। वापस हम टैलेंट हाउस में जाएंगे। देन एक है पीछे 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 मीको मूव्स, तो मीको मूव्स पे जाएंगे। नाउ हमारे पास बहुत सारे शेप्स आ चुके हैं, फॉरवर्ड, बैकवर्ड, स्क्वायर, इन्फिनिटी। कौन से ट्राई करें? सबसे पहले फॉरवर्ड ट्राई करते हैं।
Moving forward. 3, 2, Two. 1. 1. Oops, I cannot move further. Give me some space. So I think Miko की यहाँ पे. So let's try it again. Moving forward. 3, 2, Two. 1. 1. Yes. So Miko ऐसे forward घूम सकता है. Now हम try करते हैं कुछ different. Infinity. उसके लिए मुझे Miko को हल्की space देनी होगी. Moving forward. मैंने वापस forward लगा दिया. अब हम जाएंगे infinity. Making an infinity. 3, 2. 2, 1. 1. Go. Oops, I cannot move further. Give me some space. Okay. तो मतलब आप तो समझ ही गए होगे Miko बहुत सारे शेप्स में जा सकता है. It's not just square, infinity, 360, anti clockwise, turn left, turn right, बहुत सारी चीजें हैं. So आप Miko मूव पे जाके उसको कोई भी शेप में चलने के लिए बोल सकते हो. और आप Miko के साथ योगा कर सकते हो. आप अलार्म भी लगा सकते हो. अगर आपको कभी एग्जाम में जाना हो तो आप Miko पे अलार्म सेट कर दो. Miko आपको सुबह उठा देगा. एंड सो गाइस, जो फीचर मुझे बेस्ट लगता है Miko में, अब हम उसकी बात करते हैं. सो ये है Miko 2 की ऐप. यहाँ पे बहुत सारे ऐप्स हैं Miko 2 की ऐप में. देन वहाँ पे है टेलीकनेक्ट. सो आप अपने मम्मी के फ़ोन से, अपने पेरेंट्स के फ़ोन से Miko में कॉल कर सकते हो. और अगर आपके मॉम डैड कहीं बाहर हैं और अगर उनको आपसे I बात, cannot answer that question. सो आप Miko को फ़ोन कर सकते हो और उससे बात कर सकते हो. चलो अभी हम एक बार ट्राई करते हैं, Miko को कॉल करते हैं. ओके, सो लेट्स कॉल. और अब हम इसको एक्सेप्ट करेंगे. यस. हाय. और देन आप Miko को फॉरवर्ड, फिर आप अपने Miko को आगे पीछे में कर सकते हो. Look. मैं अपने फोन से Miko को कंट्रोल कर सकती हूँ. लेफ्ट, और आप पूरा घर का टूर ले सकते हो Miko के साथ. सो यस, तो आप Miko को कॉल कर सकते हो, पूरे घर में जा सकते हो आगे पीछे. एंड अगर आपके पेरेंट्स कहीं बाहर हैं और आप घर पे हो, आपको अपने पेरेंट्स से बात करनी है, तो वो आपको कॉल कर सकते हैं और फिर आप Miko पे इंजॉय कर सकते हो. देखो Miko कितना हेल्पफुल है. एजुकेशनल है, आपके साथ डांस करता है, एंटरटेनमेंट, और बच्चों को एंगेज करता है. उनके मम्मी पापा को भी बहुत पसंद है. सो आई तो लव Miko मेरे साथ पूरा डे इंजॉय करता है. मैं इससे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछ सकती हूँ और वो मेरा आंसर करता है. एंड आई जस्ट लव Miko. तो यस, अगर आपको भी अपना Miko चाहिए तो आप CLAPJOY.com पे जा सकते हो. वहाँ से कोई भी टॉय खरीद सकते हो. और Miko तो पता ही आपको कितना अच्छा है. So thank you so much for watching my video. Don't forget to like, subscribe and share. I don't think I can answer that question. Okay. So bye.